इसे इस पक्षी ने विसेस्टर सिटी के ट्रैफिक पुलिस को उल्लू बनाया। इस पक्षी का नाम है स्टार्लिंग बर्ड, जो पुलिस सायरन का हूबहू नकल कर लेती है। ब्रिटेन के विसेस्टर सिटी से एक वीडियो वायरल हुआ जिसमें साफ साफ स्टार्लिंग बर्ड पुलिस सायरन का नकल कर रही है, और ये सब सुनकर पुलिस को भी यकीन हो गया कि पुलिस कार का सायरन खराब हो गया है, और खुद आवाज कर रहा है। जब पेड़ की तरफ देखा तब मालूम चला कि पक्षियों ने